समीर जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर समीर प्लीज़ पिकअप द कॉल। समीर जी आपका कॉल आ रहा है, कोई आपको कॉल कर रहा है क्योंकि आपसे बात करना चाहता है तो आपके पास बार बार कॉल लगा रहा है। प्लीज़ पिकअप द कॉल समीर जी। मिस्टर समीर प्लीज़ पिकअप द कॉल। समीर जी आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, कोई आपको कॉल कर रहा है क्योंकि आपसे बात करना है उसे। मिस्टर समीर प्लीज़ पिकअप द कॉल।